तो चलिए शुरू करते हैं और इसको खोलते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कैसा है। तो ये है DJI माइक मिनी 2 और खोलते हैं इसमें, और इसमें मिलता है हमें एक पाउच और ये मैनुअल कार्ड है शायद। खोलते हैं इसमें, तो इसमें मिलता है हमें एक मैनुअल और ये स्टिकर है DJI के। और पाउच को खोलते हैं अभी। पाउच काफ़ी शानदार है, ये वाटरप्रूफ है। और ये देखिए इसमें हमको तो कवर मिलते हैं। ये शायद डाटा केबल होगी। हाँ, तो ये है डाटा केबल और ये के ऑक्स केबल। और इसमें ये एयर वेंडर है जो माइक के ऊपर लगाते हैं, जो नॉइस कैंसलेशन थोड़ा फ़र्क पड़ता है। और 2 इसमें एक्स्ट्रा मिलते हैं, जो 2 ख़राब हो जाए तो 2 एक्स्ट्रा है। अभी खोलते हैं इसको। ये देखिए काफ़ी शानदार है, डिजाइनिंग वगैरह DJI का लोगो है। और यहाँ पे C टाइप चार्जर है जिसमें आप दोनों चार्ज कर सकते हो, ट्रांसमीटर और माइक दोनों। काफ़ी शानदार है। और ये देखिए ये है 2 माइक और ट्रांसमीटर। ग्रीन लाइन हो रही है तो कनेक्ट हो गया है। ये देखिए ट्रांसमीटर DJI और ये माइक DJI का। इसमें 2 आते हैं माइक एक साथ, जो हम ब्लॉगिंग वगैरह में यूज़ कर सकते हैं दोनों। और ये है C टाइप केबल। तो कोई भी C टाइप का मोबाइल है तो उनको लगा के कर सकते हैं। ये देखिए ऐसा लगता है। और इसको लगाते हैं हम मोबाइल में, अभी देखते हैं। ये देखो कनेक्ट हो गया, 1 नंबर और 1 नंबर दोनों में ग्रीन लाइन होनी चाहिए। और हम लगाते हैं मोबाइल में। और ये देखिए यहाँ पे ऐसे शूट कर सकते हैं, तो उसमें काफ़ी तक नॉइस कैंसलेशन होगा और शानदार होगा। काफ़ी शानदार है। इस टेस्टिंग के आपको बताएंगे जल्दी। इसमें लिंक का ऑप्शन दिया हुआ है, जो बिना केबल के भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। और ये वॉल्यूम में कम तेज़ करना हो तो जो वही से जो कम करनी हो, ज़्यादा करनी हो, तो ये भी वॉल्यूम दिया हुआ है। तो काफ़ी अच्छा है, बजट में भी है, तो बजट के लिए ये बेस्ट माइक है। और ये मैग्नेट दिया हुआ है और कहीं पे भी हम लगा सकते हैं, हमारे शर्ट पर, वहाँ कहीं भी। तो देखिए मैग्नेट लगा हुआ है और इसके ऊपर हम वो लगाते हैं एयर वेंडर।